तो देखो ये गंगा मैया में एकदम भाग के गया भाई, और भाई के लिए कोई लाल चीज़ दी जाती है और भाई इसके लिए पकड़ना चाह रहा है। जब तक देखो भाई पकड़ रहा है, आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो भाई देखो हमारे पास आ रहा है। सच्चा भक्त मेरे लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम लिखेगा। आज मैं उसके सपने में आऊंगा, अगर यकीन नहीं होता तो देखते हैं इसमें क्या करने वाला है। भाई 10 रुपये लेके आए। 10 रुपये निकले भाई। ओ भाई देखो कितने आसान तरीके से भाई ने गंगा मैया में से 10 रुपये कमा लिए। तो जय गंगा मैया के दोस्तों, कमेंट करो और जय माँ सरस्वती लिखो।